देखिए, डॉग्स और ह्यूमन का ना बॉन्ड बहुत ही ज्यादा प्यारा है, पर ये कुछ ज्यादा ही हो गया। एक 50 साल की ब्रिटिश वुमेन ने कुछ ऐसा किया कि पहले वो औरत ने बहुत स्ट्रगल किया अपने पहले वाले टाइम पे प्यार को ढूंढने में, कि कोई मिल नहीं रहा जो हमेशा साथ में रहे। मेरे 200 डेट्स कर चुकी थी वो ऑलरेडी पहले। फिर उसने डिसाइड किया कि ये डेट वेट में कुछ नहीं रखा, ये इंसान बेकार है, तो 4 पैर वाले लाइफ पार्टनर चूज करने के लिए सोचा और एक डॉग से शादी कर ली। वो गोल्डन रिट्रीवर ब्रीड है उसकी, जिस डॉग से शादी करी। बोलते हैं ना हर कुत्ते का टाइम आता है, पर इसका कुछ ज्यादा ही अच्छा आ गया।